अमेज़न जंगल में रहने वाले दो इंसानों को एक एलिगेटर यानी कि घड़ियाल दिखाई देता है और ये इसे पकड़कर इसकी दावत उड़ाने की सोचते हैं। मगर जब ये इस घड़ियाल के पेट को एक चाकू की मदद से काटते हैं तो एक बहुत ही अजीब चीज़ होती है। ना जाने कैसे इस घड़ियाल के पेट में एक के बाद एक 3 कछुए के बच्चे निकलते हैं। सोचने की बात तो ये थी कि आखिर कैसे इस घड़ियाल ने बिना चबाए इन कछुए के बच्चों को निगला होगा। इस अजीब सी चीज़ के बारे में आपका क्या कहना है, हमें कमेंट में ज़रूर बताना।